ନମସ୍କାର ମାନେ ପ୍ରତିଦିନ ପାଇଁ ଆଜି ମଧ୍ୟ ନେଇକି ଆସିଛି 15 ମାର୍ଚ୍ଚ 2024 କରେଣ୍ଟ ଆଫେୟାର। ତ ଡେଟ୍ ନକରି ଚାଲନ୍ତୁ ଡିସ୍କସ୍ କରିବା। ଫାଷ୍ଟ ଫାଷ୍ଟ ହେଲା ନ୍ୟାସନାଲ ନ୍ୟୁଜ୍। ନ୍ୟାସନାଲ ନ୍ୟୁଜ୍ ଫାଷ୍ଟ ଦେଇଛି, ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ଡିଫେନ୍ସ ଆପ୍ରୁଭ୍ସ ଦ 3 ଲାକ୍ ଭ୍ୟାକେନ୍ସିଜ୍ ଟୁ ଏକ୍ସପାଣ୍ଡ NCC। ଓକେ, ଡିଫେନ୍ସ ମିନିଷ୍ଟର ରାଜନାଥ ସିଂ ହାଜ୍ ଆପ୍ରୁଭ୍ଡ ଏ ପ୍ରପୋଜାଲ ଫର୍ ଦ ଏକ୍ସପାନ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ନ୍ୟାସନାଲ କ୍ୟାଡେଟ୍ କର୍ପ୍ସ ୱିଥ୍ ଦ ଆଡିସନ୍ ଅଫ୍ 3 ଲାକ୍ କ୍ୟାଡେଟ୍ ଭ୍ୟାକେନ୍ସିଜ୍। ଓକେ, ତ ଡିଫେନ୍ସ ମିନିଷ୍ଟର ରାଜନାଥ ସିଂ ଓକେ ଗୋଟେ ପ୍ରପୋଜାଲକୁ ଆପ୍ରୁଭ୍ କରିଦେଇଛନ୍ତି ଯେ ସିଏ NCC ଆହୁରି 3 ଲକ୍ଷ କ୍ୟାଡେଟ୍ ଭ୍ୟାକେନ୍ସିକୁ ଆପ୍ରୁଭ୍ କରିବେ। ଓକେ, ଏକ୍ସପାଣ୍ଡ କରିବେ ବୋଲି ସେଇଟା ଉପରେ ଥିଲା। ମନେ ରଖିବେ ମିନିଷ୍ଟର ଅଫ୍ ଡିଫେନ୍ସ କିଏ ଅଛନ୍ତି? ଆମର ରାଜନାଥ ସିଂ। ଓକେ, ତ ସିଏ ହିଁ ଏଇଟାକୁ ଆପ୍ରୁଭ୍ କରିଛନ୍ତି ଯେ ନ୍ୟାସନାଲ କ୍ୟାଡେଟ୍ କର୍ପ୍ସ NCC ଯେଉଁ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ଅଛି, ସ୍କୁଲ କଲେଜେସ୍ ମାନଙ୍କର ଯେଉଁଠି ଥାଏ, ତ ସେଥିରେ 3 ଲାକ୍ ଆହୁରି କ୍ୟାଡେଟ୍ ଭ୍ୟାକେନ୍ସିକୁ ସେମାନେ ଏକ୍ସପାଣ୍ଡ କରିଛନ୍ତି। ତ ଦ୍ୟାଟ ଦିସ୍ ଡିସିଜନ୍ କମ୍ସ ଇନ୍ ରେସ୍ପନ୍ସ ଟୁ ଦ ଗ୍ରୋଇଂ ଡିମାଣ୍ଡ ଫର NCC ଏନ୍ରୋଲମେଣ୍ଟ ଫ୍ରମ୍ ଏଜୁକେସନାଲ ଇନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ୍ ଆକ୍ରସ୍ ଇଣ୍ଡିଆ। ଇଣ୍ଡିଆରେ ଯେତେ ବି ଏଜୁକେସନାଲ ଇନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ୍ ଅଛି, ସେଠି ଇନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ୍ ମାନଙ୍କରେ NCC ପ୍ରତି ଡିମାଣ୍ଡ ଦିନକୁ ଦିନ ବଢ଼ୁଥିବାକୁ ଲକ୍ଷ୍ୟ ରଖିକି ଏଇଟାକୁ ସେ କରିଛନ୍ତି। ତ ବହୁତ ସାରା ଏକ୍ସପାଣ୍ଡ କରିଛନ୍ତି। ଓକେ, ତ ନେକ୍ସଟ ଯିବା। ହେଭି ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଜ୍ ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ଆନାଉନ୍ସେସ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ମୋବିଲିଟି ପ୍ରମୋସନ୍ ସ୍କିମ୍ 2024। ଓକେ, ଦ ହେଭି ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି ମିନିଷ୍ଟ୍ରିଜ୍ ହାଜ୍ ଆନାଉନ୍ସ ଦ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ମୋବିଲିଟି ପ୍ରମୋସନ୍ ସ୍କିମ୍ 2024 ଟୁ ଆକ୍ସେଲରେଟ୍ ଦ ଆଡପ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ଭେହିକିଲ୍ ଇନ୍ ଇଣ୍ଡିଆ। ତ ହେଭି ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିଜ୍ ମିନିଷ୍ଟ୍ରି ଆନାଉନ୍ସ କରିଛନ୍ତି ଗୋଟେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ମୋବିଲିଟି ପ୍ରମୋସନ୍ ସ୍କିମ୍ ସେ ଆଣିଛନ୍ତି 2024। ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ ସ୍କିମ୍ 2024 ଗୋଟେ ଆଣିଛନ୍ତି ଯେଉଁଥିରେ କି ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ଭେହିକିଲ୍ ମାନଙ୍କର ଇଣ୍ଡିଆରେ ଆଡପ୍ସନ୍ ବା ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ ଭେହିକିଲ୍ ବହୁତ କ୍ୱିକ୍ଲି ଇଣ୍ଡିଆରେ ଆଡପ୍ସନ୍ ହୋଇପାରିବ ତାକୁ ଲକ୍ଷ୍ୟ କରିକି ସେଇ ସ୍କିମ୍ଟିକୁ ଡେଭଲପ୍ ଆଣିଛନ୍ତି। ତ ଏଥିରେ ଏ ଟୋଟାଲ୍ ଆଉଟ୍ଲେ ଅଫ୍ 500 କରୋଡ଼ ରୁପିଜ୍ ୱିଲ୍ ବି ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟେଡ୍ ଫର୍ 4 ମନ୍ଥସ୍ ଅଣ୍ଡର୍ ଦ ସ୍କିମ୍। 4 ମାସ ପାଇଁ, 4 ମାସ ଭିତରେ 500 କରୋଡ଼ ରୁପିଜ୍ ଏଥିରେ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ ହେବ। ଓକେ, ଯାହାଫଳରେ କି ସେମାନେ ଇଭି ଭେହିକିଲ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ଇଣ୍ଡିଆରେ ବେଶୀ ବିକ୍ରି କରାଯାଇପାରିବ। ତ ଅଣ୍ଡର୍ ଦ ସ୍କିମ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ୍ 2-ହ୍ୱିଲର୍ ୱିଲ୍ ବି ପ୍ରୋଭାଇଡେଡ୍ ଏ ଫାଇନାନ୍ସିଆଲ ସପୋର୍ଟ ମେଜର। ଏହି ସ୍କିମ୍ ଅଣ୍ଡରରେ ଯିଏ ବି 2-ହ୍ୱିଲର୍ ଭେହିକିଲ୍ କିଣିବେ ତାଙ୍କୁ ଫାଇନାନ୍ସିଆଲ ସପୋର୍ଟ 10,000 ଦିଆଯିବ। ସେହିପରି ଭାବରେ 3-ହ୍ୱିଲର୍ ଇ ରିକ୍ସା ତ 25,000। ଓକେ, ବା ଇ ଅଟୋ ଯେଉଁଗୁଡ଼ା ସେଟା 31,000 ମିଳିବ। କାର୍ କିମ୍ବା ହେଭି ଭେହିକିଲ୍ ଯେଉଁଗୁଡ଼ିକ ହୋଇଗଲେ ସେଗୁଡ଼ିକୁ ଯଦି ଆପଣ ବାଇ କରିବେ ତାକୁ 50,000 ଫାଇନାନ୍ସିଆଲ ଆସିଷ୍ଟାନ୍ସ ସେଭଳି ଭାବରେ ସପୋର୍ଟ ହିସାବରେ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରାଯିବ ଏହି ସ୍କିମ୍ ଅଣ୍ଡରରେ। ତ ନେକ୍ସଟ ଯିବା, PM ଲଞ୍ଚଡ୍ PM ସୁରଜ ପୋର୍ଟାଲ। ଓକେ, ଦ ପ୍ରାଇମ୍ ମିନିଷ୍ଟର ହାଜ୍ ଲଞ୍ଚ ଦ PM ସୁରଜ ପୋର୍ଟାଲ। ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ସାମାଜିକ ଉତ୍ଥାନ ଏଣ୍ଡ ରୋଜଗାର ଆଧାରିତ ଜନକଲ୍ୟାଣ ଓକେ ନ୍ୟାସନାଲ ପୋର୍ଟାଲ ଆଣ୍ଡ ଅଲସୋ ସାଙ୍କ୍ସନ୍ଡ କ୍ରେଡିଟ୍ ସପୋର୍ଟ ଟୁ ଦ 1 ଲାକ୍ ଏଣ୍ଟରପ୍ରିନିୟର ଅଫ୍ ଡିସଆଡ଼ଭାଣ୍ଟେଜ୍ ସେକ୍ସନ୍ସ। ତ PM ମୋଦି ଲଞ୍ଚ କରିଛନ୍ତି ଗୋଟେ PM ସୁରଜ ପୋର୍ଟାଲ। PM ସୁରଜ ପୋର୍ଟାଲର ମନେ ରଖିବେ ୟାର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ, ଏଇଟା ବହୁତ ଥର ଏଇଟା ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ପଚାରିବ। ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ସାମାଜିକ ଉତ୍ଥାନ ଏଣ୍ଡ ରୋଜଗାର ଆଧାରିତ ଜନକଲ୍ୟାଣ ହେଲା ଆର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ। ଓକେ, ମନେ ରଖିବେ। ତ ଜେ ଫର୍ ଜନକଲ୍ୟାଣ, ଏ ଫର୍ ଆଧାରିତ, ଆର୍ ଫର୍ ରୋଜଗାର, ୟୁ ଫର୍ ଉତ୍ଥାନ, ଏସ୍ ଫର୍ ସାମାଜିକ। ଓକେ, ତ ଏତିକି ଏଇଟା ହେଲା ୟାର ତ ଯେଉଁଟା ଲଞ୍ଚ କରିଛନ୍ତି PM ସୁରଜ ପୋର୍ଟାଲ। ଓକେ, ଯେଉଁଥିରେ 1 ଲାକ୍ ଏଣ୍ଟରପ୍ରିନିୟର କୁ କ୍ରେଡିଟ୍ ସପୋର୍ଟ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରାଯିବ ଯେ ସେମାନେ ତାଙ୍କର ଏଣ୍ଟରପ୍ରିନିୟର ସ୍କିଲ୍ କରିକି ନିଜେ କେତେ ଆହୁରି ଡେଭଲପ୍ କରିପାରିବେ, ଏଣ୍ଟରପ୍ରିନିୟର ଭଲସେ ଡେଭଲପ୍ କରିପାରିବେ ତାହାକୁ ନେଇକି ସ୍କିମ୍ଟି କ୍ରିଏଟ୍ କରାଯାଇଛି। ଏଥିରେ କ'ଣ ଅଛି ଆଉ ଟିକେ ଦେଖିଦେବା। ଆବାଉଟ୍ PM ସ୍ୱରାଜ ନ୍ୟାସନାଲ ପୋର୍ଟାଲରେ PM ସ୍ୱରାଜ ଇଜ୍ ଏ ନ୍ୟାସନାଲ ୱାଇଡ୍ ଇନିସିଏଟିଭ୍ ଆମ୍ଡ ଆଟ୍ ଅପଲିଫ୍ଟିଂ ଆଣ୍ଡ ଏମ୍ପାୱରିଂ ଦ ମୋଷ୍ଟ ମାର୍ଜିନାଲାଇଜ୍ ଆଣ୍ଡ ବେକ୍ୱାର୍ଡ ସେଗମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ସୋସାଇଟି। ଯେଉଁ ସୋସାଇଟିରେ ଯେଉଁ ମାର୍ଜିନାଲାଇଜ୍ ବେକ୍ୱାର୍ଡ ସେଗମେଣ୍ଟ ଯେଉଁ ଲୋକମାନେ ଅଛନ୍ତି, ତ ତାଙ୍କୁ ଏଇ ଇନିସିଏଟିଭ୍ ଦିଆହେଇକି ତାଙ୍କୁ ଅପଲିଫ୍ଟ କରାଯିବ ଯେ ସେମାନେ କିଛି ଦୋକାନ କରନ୍ତୁ, କିରାନା ଷ୍ଟୋର୍ କରନ୍ତୁ, କିମ୍ବା ଏଣ୍ଟରପ୍ରିନିୟରସିପ୍ ସ୍କିଲ୍ ଡେଭଲପ୍ କରିକି ଗୋଟେ ନୂଆ ଏଣ୍ଟରପ୍ରିନିୟର ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କ୍ରିଏଟ୍ କରନ୍ତୁ, ତାକୁ ନେଇକି ଏଇଟା କରାଯାଇଛି। ଥ୍ରୋ ଦ PM ସ୍ୱରାଜ ନ୍ୟାସନାଲ ପୋର୍ଟାଲ କ୍ରେଡିଟ୍ ସପୋର୍ଟ ୱିଲ୍ ବି ପ୍ରୋଭାଇଡେଡ୍ ଟୁ ଏଲିଜିବଲ୍ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ ଆକ୍ରସ୍ କଣ୍ଟ୍ରି। ଦିସ୍ ସପୋର୍ଟ ୱିଲ୍ ବି ଫାସିଲିଟେଡ୍ ଥ୍ରୋ ବ୍ୟାଙ୍କସ୍, NBFC, MFIs ଆଣ୍ଡ ଅଦର୍ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍। ଓକେ, ତ ଏହିପରି ଭାବରେ ସେମାନଙ୍କୁ ସେମାନେ ଏଣ୍ଟରପ୍ରିନିୟରକୁ ଆହୁରି ଡେଭଲପ୍ କରିବା ପାଇଁ ତାଙ୍କୁ କ୍ରେଡିଟ୍ ସପୋର୍ଟ ମଧ୍ୟ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରାଯିବ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଦ୍ୱାରା, ଯେଉଁଟାକି ସେମାନେ ସେ ଫେସିଲିଟିକୁ ପାଇପାରିବେ ନିୟରେଷ୍ଟ ବ୍ୟାଙ୍କ କିମ୍ବା NBFC, MFIs ବା ଅଦର୍ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ ପାଖରୁ। ଓକେ, ଏଇଟା ଥିଲା ୟା ଉପରେ। ନେଇଯିବା ମହାରାଷ୍ଟ୍ର ଅହମ୍ମଦନଗର ଟୁ ବି ନେମ୍ଡ
अहिल्यानगर। ओके, महाराष्ट्र कैबिनेट हैज अप्रूव्ड टू रीनेम अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट एज अहिल्यानगर आफ्टर द 18th सेंचुरी मराठा क्वीन अहिल्याबाई होलकर। ओके, तो महाराष्ट्र गोटे जगह ना जोड़ा थिला अहमदनगर ताकू चेंज करी अहिल्यानगर नाँ रिनेम करके कहीं ना से हिस्टोरिकल इम्पोर्टेंस जो से जगह 18th सेंचुरी मराठा क्वीन जो थे अहिल्याबाई अहिल्याबाई होलकर नाँ से आउ थे रिनेम हम। महाराष्ट्र विषय जानते हैं कैपिटल तो मुंबई, चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे, डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर देवेंद्र फडणवीस एंड अजित पवार, गवर्नर हेले रमेश बैस। ओके, नेक्स्ट जीवा सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर इलेक्शन कमीशन टू पब्लिश डाटा ऑन इलेक्ट्रिकल बॉन्ड। द इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ऑन इट्स ऑफिशियल वेबसाइट ऑन मार्च 14 पब्लिश द इलेक्ट्रिकल बॉन्ड डाटा एज ऑर्डर बाय द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। तो सुप्रीम कोर्ट को ऑर्डर हिसाब से सुप्रीम कोर्ट को ऑर्डर दिया ऑर्डर देती क्या ना इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया को जे से जितेक भी इलेक्ट्रल बॉन्ड्स रो डाटा अच्छे से गुड़ाक से सुप्रीम कोर्ट को प्रोवाइड करो बा पब्लिश करो। ओके, तो से नहीं कि सुप्रीम कोर्ट ये करते ऑर्डर देते से तार जिते भी इलेक्ट्रल बॉन्ड से लोक आगे पब्लिश करो। तो SBI कन्फर्मड इन एन आफिडेविट दैट ये तो आम जानते SBI जो डाटा देती से 22,217 इलेक्ट्रल बॉन्ड्स परचेज होती आ से 22,030 रिडीम्ड होती बाय पॉलिटिकल पार्टीज। ओके, तो यहाँ SBI डाटा देती तो ये इलेक्शन कमिशन को डाटा मगाई जे जे इलेक्ट्रल बॉन्ड रो केते कौन तुम पाखे डाटा अच्छे से प्रोवाइड कर। ओके, नेक्स्ट जीवा इंटरनेशनल न्यूज को। यूके टेस्ट ए लेजर वेपन दैट कैन हिट ए कॉइन फ्रॉम ए किलोमीटर। द यूकेज मिनिस्टर ऑफ डिफेंस एमओडी हैज कंडक्टेड ए सक्सेसफुल टेस्ट ऑफ इट्स फास्ट एवर लेजर वेपन नेम्ड ड्रैगन फायर। मन रखिए यूके गोटे लेजर वेपन जोटा कि डेवलप करोटाकि गोटे किलोमीटर रु गोटे कॉइन को मतलब हिट करपथ ए लेजर विथ ए। ओके, तो ताऊपर यहाँ से फास्ट एवर लेजर वेपन से डेवलप कर मन रखिए ता ना दिया है ड्रैगन फ्लावर। मन रखिए यहाँ कौटी है यूके। ओके, यूनाइटेड किंगडम। द हाई पावर लेजर इज डिजाइंड टू टारगेट एंड न्यूट्रलाइज ड्रोन्स ऑफरिंग ए पोटेंशियली लो कॉस्ट अल्टरनेटिव टू ट्रेडिशनल मिसाइल्स। तो मिसाइल्स फायर करके ड्रोन जो मैंने अच्छी ड्रोन जो गुड़िक अच्छी तो ताकू फायर करवाटा बहुत कॉस्ट इफेक्टिव हो तो बहुत कॉस्ट लगुचे तो से लो कॉस्ट से डेवलप कर गोटे लेजर द्वारा से ड्रोन गुड़ी को न्यूट्रलाइज करें विथ ए लो कॉस्ट। ओके, तो मिसाइल्स रे बहुत कॉस्ट आसी जाए बहुत कॉस्ट लग जाए तो लेजर द्वारा हेल्ले गोटे सिंगल इयर से ड्रोन को न्यूट्रलाइज करें। नेक्स्ट है बैंकिंग एंड फाइनेंशियल न्यूज। मैक्स इंडिया सब्सिडियरी पार्टनर विथ IIT दिल्ली फॉर सीनियर सिटीजन केयर। मैक्स इंडिया लिमिटेड एंड इंटीग्रेटेड सर्विस प्रोवाइडर फॉर सीनियर केयर नीड्स एंटर्ड इनटू ए मेमोरेंडम अंडरस्टैंडिंग विद द इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी दिल्ली। तो मैक्स इंडिया गोटे सर्विस प्रोवाइड कंपनी। ओके, फॉर सीनियर सिटीजन्स मानक पाई सीनियर केयर मानक पाई तो सी कौन कर IIT दिल्ली सह पार्टनर करके सीनियर सिटीजन मानक केयर पाई आहुरी गोटे नुआ सिस्टम डेवलप करने से MOU साइन कर IIT दिल्ली सह ये मन रखिए। नेक्स्ट जीवा RBI बार्स फेडरल बैंक साउथ इंडियन बैंक फ्रॉम इश्यूइंग को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड्स। ओके, फॉलोइंग द डिडक्शन बाय द रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया प्राइवेट सेक्टर लेंडर्स फेडरल बैंक एंड साउथ इंडियन बैंक स्टॉप्ड इश्यूइंग को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड्स टू न्यू कस्टमर ऑन अकाउंट ऑफ रेगुलेटरी डेफिशिएंसीज। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कौन करछि ना फेडरल बैंक आउ साउथ इंडियन बैंक को ओके स्टॉप करछि जे समाने आउ को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड्स को समान आउ न्यू कस्टमर मान को ऑफर कर परिबे नहीं। तो कौन पाई ना रेगुलेटरी डेफिशिएंसीज एही केस को नहीं कि समान को सेटा स्टॉप कराया छे रेगुलेटरी डेफिशिएंसीज जेहेतु ताकर देखा जाय छे तो सेति पाई से एही प्रॉब्लम जुगु समान को फेडरल बैंक आउ साउथ इंडियन बैंक को ओके स्टॉप कराई छे से को ब्रांड क्रेडिट कार्ड आउ कस्टमर मान को इश्यू कर पारे नहीं। ओके, एटा थिला या उपरे तर के के समान को ऑर्डर दे छे जे से आउ कर पारे ना RBI मन रखिबे।
नेक्स्ट जी आरबीआई इम्पोज 1.40 करोड़ मॉनेटरी पेनाल्टी ऑन बैंक ऑफ इंडिया। द रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हैज इम्पोज ए पेनाल्टी ऑफ आरएस 1.4 करोड़ ऑन बैंक ऑफ इंडिया फॉर नॉन कंप्लायंस विथ सर्टेन रेगुलेटरी नॉर्म। तो किसी रेगुलेटरी नॉर्म रे ओके नॉन कंप्लायंस देखिकी आरबीआई बैंक ऑफ इंडिया उपर 1.4 करोड़ पेनाल्टी इश्यू कर मन रखे यहाँ ओके कौन पाई ना नॉन कंप्लायंस विथ सर्टेन रेगुलेटरी नॉर्म किसी रेगुलेटरी नॉर्म रे से नॉन कंप्लायंस देखते तो से बैंक ऑफ इंडिया को पेनाल्टी पड़ी 1.4 करोड़ ओके तो यहाँ थी या उपरे। नेक्स्ट जी इंडिया डब्ल्यूपीआई इन्फ्लेशन इज एज टू 4 मंथ लो अफ 0.20% इन फेब्रुअरी। तो डाटा रिलीज बाय द मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री शोड दैट इंडिया होलसेल प्राइस इन्फ्लेशन एज्ड फर्दर टू ए 4 मंथ लो अफ 2.02% इन फेब्रुआरी ऑन एन एनुअल बेसिस आज अगेन्स्ट 0.27% इन जनवरी। तो जो डाटा रिलीज होती मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री द्वारा मन रखिए ओके का द्वारा मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री द्वारा से देखिए जो होलसेल प्राइस इंडेक्स जो इंडिया अच्छे से 0.2% लो होती एकेडमी मैंने जनवरी डाटा से शो कर ओके सॉरी 4 मंथ लो 0.2 तो ये जनवरी डाटा हिसाब से 0.2% लो होती मन रखिए। तो यह सब रिसेंट जो 2000 फेब्रुआरी देखते 0.27% ओके जनवरी 0.27% था फेब्रुआरी 0.27 तो ये 0.20% जो डाटाटा ये एक्चुअली फेब्रुआरी 2024 ओके तो यह सब प्रीवियस मंथर डब्ल्यूपीआई इन्फ्लेशन परसेंटेज दिखाई ओके। नेक्स्ट जी आवार्ड सेशन को मन रखिए 24 राइटर्स ऑनर्ड विथ साहित्य एकेडमी अवार्ड फॉर 2023। 24 राइटर्स हाज रिसीव्ड द साहित्य एकेडमी अवार्ड फॉर 2023 मन रखिए 24 जन राइटर को साहित्य एकेडमी अवार्ड दिया जाए ओके द अवार्ड सेरेमनी कोइंसाइडेड विथ द 17th एनिवर्सरी सेलिब्रेशन ऑफ द नेशनल एकेडमी ऑफ लेटर्स एट द साहित्य उत्सव ओके। तो साहित्य उत्सव 7th एनिवर्सरी सेलिब्रेशन में ये अवार्ड टी अवार्ड प्रदान कर 24 राइटर्स मान को ओके एंड ओके तो से दिखाई तो ए 9 बुक्स सॉरी 9 बुक्स ऑफ पोएट्री चूज कराई जो मैंने कि अवार्ड पाई 6टा नोबेल को दि जाए ओके 5टा शॉर्ट स्टोरीज जो मैंने लिखी से राइटर मान को दि जाए 3 essays एंड 1 literary स्टोरी ओके यहपर भाव में 24 राइटर्स मान को दि जाए। तो ये मतलब लिस्ट में मुझे आपटा को मुझे स्क्रोल करुच्चे आपटा को चाहिए पढ़ीपारे ओके एत इम्पोर्टा नुह एग्जाम ओके तो आप चाहिए पढ़ीपारे ने जीवा स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स न्यूज है राचिन रवींद्रा बिकम्स यंगेस्ट क्रिकेटर टू विन सार रिचर्ड हार्डली ए मेडल ओके। तो न्यूजीलैंड टॉप ऑर्डर बैटर राचिन रवींद्रा हाज बिकम द यंगेस्ट रिसिपिएंट ऑफ द सार रिचर्ड हार्डली मेडल आफ्टर बीइंग नेम्ड द कंट्रीज आउटस्टैंडिंग मेल क्रिकेटर ऑफ द ईयर। तो आप जानते राचिन रवींद्रा जी कि न्यूजीलैंड टीम पक्ष खेलती ओके न्यूजीलैंड जो क्रिकेटर भल तो सी तुम सार रिचर्ड हार्डली मेडल रे सम्मानित कर मन रखिए। नेक्स्ट से इम्पोर्टा डे 15 मार्च को आम पाए डे हिसाब से पालन करते मन रखिए एव्री इयर पाए डे मैथमेटिक्स जो पाए सिंबल सीटा को पालन कराए। तो द कन्स्टाट वैल्यू ऑफ पाए एंड हाउ इट सिंप्लीफाइज कैलकुलेशन फॉर अस। तो प्रत्येक वर्ष 15 मार्च को पाए डे हिसाब से आम पालन करके। तो ये 15 मार्च 2024 करेंट अफेयर तो मुझे आशा करूँगी आपण मैंने भल भाव पढ़ी ओके तो एवं बुझे तो जदि भी किसी भी इम्प्रूवमेंट दरकार मतलब कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे। तो रखुजी थैंक यू।